الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم رب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت و عزیزان محترم اللہ جل شانہ و عم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا بے پایا کرم ہے اس رب العالمین کا کہ اس نے ہمیں اس پراشوب اور پرفتن دور میں ہمیں قرآن سے وابستگی عطا فرمایا اور ہمیں اپنی اصلاح کے لیے اپنی آخرت کی فکر کے لیے جمع فرمایا محترم بزرگوں اور دوستو اسلام کے قانون کا ایک بہت بڑا نظریہ اور بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ انسان کو گناہ سے رکنے کا حکم بھی دیتا ہے اور ان ذرائعوں سے بھی روکتا ہے جس کے ذریعے سے انسان کسی گناہ میں پھنستا ہے اور جو چیز کسی گناہ کا سبب بنتی ہے اس کو بھی سزا کے طور پر مجرم قرار دیتا ہے اگر کوئی شخص چوری کرے تو صرف چور کو ہی سزا نہیں دی جاتی بلکہ پہلے یہ دریافت کیا جاتا کہ وہ مال چرانے والے نے کس موقع سے اٹھایا ہے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں کوئی مجرم پکڑا جاتا کوئی چور آپ کے بارگاہ میں پیش کیا جاتا تو اس کے ساتھ ساتھ آپ اس شخص کو بھی بلاتے
जिसका माल चोरी हुआ है। चोर को सजा बाद में दी जाती, सबसे पहले यह मालूम किया जाता कि जिसका माल चुराया गया है, चोरी हुआ है, उसने माल को हिफाजत से रखा या नहीं रखा। यह पहले, अब इस्लाम के कानून का यह तो तरतीब है, कानून जो बना है उसकी जो नजाकत है उसको समझे। महज चोर आते हैं उसको पकड़ के सजा नहीं दी जाती। जिसका माल चोरी हुआ है उससे यह बात तहकीक से हासिल की जाती कि तुमने अपना माल महफूज मकाम पे रखा या नहीं रखा। अगर मालूम हो जाती तहकीक से यह बात कि उसने अपना माल महफूज तिजोरी में लाकर में नहीं रखा बल्कि किसी मामूली जगह पर रख दिया जिससे चोर को चोरी करने में आसानी हो गई है, अगर यह बात मालूम होती तो चोर के साथ जिसका माल चोरी हुआ है उसको भी कोड़े लगाए जाते, उसको भी सजा दी जाती। वजह क्या है? उसकी वजह साफ यह है कि चोर को जो मौका मिला है चोरी करने का, उसका जो ख्याल भटका है, उसका बहुत बड़ा सबब वही माल है जो माल गैर महफूज तरीके पर रख दिया गया है। अगर माल वाला अपने माल को महफूज मकाम पर रख देता, अगर कोई शख्स चोरी के इरादे से आता तो भी उसको माल नहीं मिलता था। पहला, चोर जब चोरी करता है तो उसके लिए दो तरीके होते हैं। एक तो कोई शख्स चोरी की नीयत से नहीं आता मगर चोरी का माल अगर उसको मिल जाता, यानी माल आसान मकाम पर उसको नजर आ जाता, तो वो चोरी की नीयत न होने के बावजूद भी वो चोर बन जाता। अगर कोई शख्स इरादे के तौर पर भी चोरी करने के लिए आए, उसके बावजूद भी जिस माल को चुराने के लिए आया है वो माल महफूज मकाम पर अगर होता तो वो चोर बन ही नहीं सकता। पहले इस्लाम ये दर्ज दे रहा है कि तुम अपने माल को महफूज रखो ताकि कोई शख्स चोर ना बन सके, फिर आगे चल के उसके हाथ ना काटे जा सके। ये एक मिसाल दे रहा हूं, मैं चोरी के बारे में कोई मजमून आज बयान करने वाला नहीं हूं। इसी तरह जितने मसाइल हैं, किसी को बुराई के लिए मौका न दो। जो शख्स किसी को बुराई के लिए दरवाजा खोल दे या बुराई का मौका दे दे तो उसको भी सजा दी जाती है, वो भी अल्लाह उसके रसूल की निगाह में मुजरिम है, गुनाहगार है। तो हम बात यह कर रहे हैं, आज मुआशरा जो सबसे बड़ी भयानक बीमारी की तरफ सरक रहा है वो बेहयाई है। अल्लाह की जो रहमतें, जो बरकतें, जो नुसरतें रुकी हुई है उसका वाहिद जरिया बेहयाई है। अल्लाह तबारक व तआला का ये कानून, ये दस्तूर है कि वो मुशरिकीन को मोहलत देता है, वो बड़े से बड़े गुनाहगारों को मोहलत देता है, वो नाफरमानों को मोहलत देता है, वो अहले कुफर को कुफर पर मोहलत देता है। वो अगर अल्लाह ताला अगर मोहलत नहीं देता, किसी को टाइम नहीं देता, किसी को नहीं छोड़ता, तो वो सिर्फ बेहयाई है। बेहया कौम को अल्लाह तबारक व तआला कभी मोहलत नहीं देता। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम कितनी बड़ी मुशरिक कौम थी मगर उनको अल्लाह तबारक व तआला ने उनके शिर्क पर कभी नहीं पकड़ा, शिर्क पर अल्लाह मोहलत उनको दिया, हजार नाफरमानी के बावजूद उनको मोहलत दिया। मगर वो कौम जैसे ही बेहया हो गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको चुन चुन कर मारना शुरू किया, उन पर अल्लाह का अजाब उतरा। जैसे ही कोई कौम बेहया हो जाए या उनमें बेहयाई के आलात आम हो जाए, उनकी औरतों में बेहयाई आ जाए, मर्दों की नजरें भटकने लगे, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला गैबी तौर पर अपना एक निजाम चलाता और उनके अंदर से जो बड़ी बड़ी नेमतें हैं उनको उठा लेता। आज अल्लाह के अजाब का मतलब पत्थर बरसना नहीं है, जमीन में जलजले आ जाना ही अल्लाह का अजाब नहीं है, लोगों के चेहरे मस्क होकर जानवर बंदर और खिंजीर बन जाना सिर्फ यही अजाब अल्लाह का नहीं है। अल्लाह का एक अजाब यह भी है कि इंसान सारी चीजें अपने पास सहूलत की रखता हो उसके बावजूद भी वो सुकून की जिंदगी न गुजार सकता हो, यह अल्लाह का बहुत बड़ा अजाब है, बहुत बड़ा अजाब है। अब आज गौर कीजिए,
हालात क्या है। पहले के लोग 70-80 साल की उम्र तक मजबूत रहते थे, आज 30-40 साल के बाद से ही बल्कि बच्चे पैदाइशी तौर पर बीमार पैदा हो रहे हैं। क्या यह अल्लाह का गैबी और खुफिया अजाब नहीं है? इंसान सारे सहूलतें रखने के बावजूद भी दीन से महरूम है, सुकून से महरूम है। आप किसी भी उनवान पे आप नेट पर सर्च कीजिए, आपको बहुत सारा मवाद मिल जाएगा, सब्जेक्ट मिल जाएगा। उसके बावजूद क्यों उम्मत मुस्लिमा दीन से दूर है? दीन को बहुत ज्यादा समझाया जा रहा है, मसाइल पेश किए जा रहे हैं, उसके बावजूद भी दीन से दूर। पहले के लोग कहीं से कभी एक नसीहत मिल जाती थी, सारी जिंदगी उस पर गुजारते थे, तौफीक अमल छिन गई। नमाजें पढ़ने वाले बहुत सारे बन रहे हैं आज, अल्हम्दुलिल्लाह सफे भर रही है, मगर नमाजों में जो लज्जत जो सुकून मिलना है वो गायब है। बुराई करने वालों को आप तलाश करके देखे, तलाश करके देखे, नमाजी मिलेगा, हाजी मिलेगा, हाजी ही चोर मिलेगा, हाजी ही बदकार मिलेगा, नमाजी ही बदकार मिलेगा। क्यों भाई? हज करने वाला हज करने के बावजूद इस तरह की आदतों कई क्यों नहीं छोड़ सका? नमाजी जो अल्लाह के सामने पांच वक्त हाजिरी देने वाला है, पांच वक्त अपनी सूरत को मौला के सामने दिखाने वाला है, पांच वक्त अल्लाह के बुलावे पर लब्बैक कहने वाला है, पांच वक्त अल्लाह के बारगाह में आकर अपनी बंदगी और गुलामी का सबूत देने वाला है, उसके बावजूद जैसे ही वो मस्जिद की दहलीज से बाहर कदम रखता है तो नमाज सारा खत्म, नमाज की बरकतें खत्म, नमाज के तकाजे खत्म, नमाज के मुतालबे खत्म। अब बिल्कुल वो ऐसा बन जाता है जैसे कि उसको अल्लाह से कोई ताल्लुक नहीं, मजहब इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। ये क्यों हो रहा है? अल्लाह की जो नेमतें हैं उन नेमतों से अल्लाह ताला अपनी बरकतें और अपनी नजर रहमत की जो होती है उसको हटा लिया। उसकी वजह सिर्फ क्या है? बेहयाई है। आखाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ईमान और हया एक सिक्के के दो रुख है, जिसके अंदर हया ना हो वो कभी ईमान वाला नहीं हो सकता, उसके ईमान में कमी का होना लाजिम है। ईमान वाला भी हो और बेहया भी हो, ये दो एक कभी हो नहीं सकते। बेहया कभी ईमान वाला नहीं हो सकता, ईमान वाला कभी बेहया नहीं हो सकता। अल हया शुअबतुम मिनल ईमान, हया ईमान का ऐसा हिस्सा है जिसको कभी जुदा नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर अगर किसी इंसान के हाथ को काट दिया जाए तो वो जिंदा रह सकता है, पैर काट दे तब भी इंसान जिंदा रहता है, आंख निकल जाए तब भी इंसान मरता नहीं आंख के जाने से, कान कट जाए इंसान उसके बावजूद भी जी सकता है। अगर किसी का सर ही निकल जाए, सर ही कट जाए, गर्दन निकल जाए तो क्या वो जी सकता? ऐसा हिस्सा है आका है दो जहां इरशाद फरमाते हैं कि इन ईमान भी ऐसे ही है हया के साथ, कि हयादार ही ईमान वाला हो सकता है। इसीलिए साफ इरशाद फरमा दिया, इदा लम तस्तही, अगर तुम्हारे अंदर हया खत्म हो जाए, फसना अमाशीता, तो तुम वहां से जो चाहे कर लो, मेरे शरीयत से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं, मैं तुमको पाबंद नहीं बना सकता, मैं तुम्हें कभी पाबंद नहीं बनाता। अकाबिर औलिया अल्लाह वो गुजरे हैं जब कभी कहत आ जाता, अल्लाह की रहमतें रुक जाती, तो ये लोग हयादार लोगों के, हयादार खवातीन के, हयादार माओं के चादरों का सहारा लेकर दुआ करते थे तो बारिशें होती थी। तारीख ये भी गुजरी है। अब जितनी नस्ल तबाह हो रही है, हमारे नौजवान नस्लों में लड़की हो के लड़के जो बेहयाई की तरफ सरक रहे हैं, ये मोबाइल फोन का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी नजरें आवारा होने से नहीं रुक रही है। याद रखिए, इसकी बहुत बड़ी वजह मां बाप है जिन्होंने औलाद को हया नहीं सिखाया, हया के अहकाम नहीं सिखाए। हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिसे दहलवी रहमतुल्लाह अलैह वाकिया लिखते हैं, शाह अब्दुल हक मुहद्दिसे दहलवी रहमतुल्लाह अलैह वाकिया लिखते हैं कि दिल्ली में बहुत बड़ा कहत आ गया। कई महीने गुजर गए, इंसान तो इंसान, जानवरों को खाने के लिए भी चारा नहीं मिलता था, ऐसी हालत आ गई। सारे लोग जमा हुए एक मैदान में, उसमें उलमा थे, फुकहा थे, मुहद्दिसीन थे, बड़े बड़े अजीम
अब बड़े बड़े लोगों का छोड़िए, खुद शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी, इनका खानदान खुद इतना बड़ा है, इनके खानदान के हर फर्द ने आखाए दो जहां को अपने ख्वाब में देखा। ये वो खानदान है। अब इस खानदान की तफसील अगर बयान करेंगे बहुत वक्त निकल जाएगा। हिंदुस्तान में जो हदीस का इल्म आया है वो इस खानदान की वजह से आया है। इल्म हदीस, ये ऐसी शख्सियत खुद उस जमात में है, सारे मैदान में जमा हुए, खुद शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी भी है। अब सारे मिलकर दुआ कर रहे हैं अल्लाह के बारगाह में, अल्लाह इस कहत को दूर फरमा, बारिश अता फरमा। सुबह फजर के बाद सलात इस्तेस्खा, नमाज इस्तेस्खा जो पानी को तलब करने के लिए पढ़ा जाता है, वो पढ़ने के लिए आए, असर का वक्त हो गया, दुआएं करते करते पानी का एक खतरा तो दूर की बात, कोई बादल भी नजर नहीं आया, बल्कि धूप और ज्यादा से ज्यादा तेज होने लगी। ऐसे ही बैठे हुए थे, असर के बाद का वक्त है, एक नौजवान ऊंट की नुकेल पकड़ के जा रहा था, ऊंट पर एक कजावा है, मालूम ऐसा होता है कि उसमें कोई औरत बैठी हुई है, जा रहे हैं कहीं। नौजवान देखा और थोड़ी देर कजावे के पास गया, कुछ बात किया और फिर ये मैदान में जो लोग बैठे हुए हैं उनके पास आया। हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी फरमाते हैं कि वो नौजवान मेरे पास आया और कहने लगा कि इतने लोग यहां क्यों जमा है, इतने लोग यहां जमा क्यों है। तो आप फरमाते हैं कि दिल्ली में कहत पड़ गया है, तुम्हें मालूम तो है? हां कि हां मालूम है, हम सारे अल्लाह की बारगाह में बारिश तलब करने के लिए यहां आए हैं। कहा कि फिर क्या हुआ? फजर से लेकर असर का वक्त हो गया, दुआएं करते गए, हम रोते गए, अल्लाह की रहमतें ना हमारे दुआओं को कबूल करने के लिए तैयार है, ना हमारे आंसुओं से उसका अर्श हलने के लिए तैयार है। क्या करें, समझ में नहीं आ रहा। वो नौजवान गया, उनकी बात सुन के गया और जाके वो ऊंटनी पर जो कजावा था, पालकी जो होती है, उस पे उसके पास गया और वहां से एक चादर, उस खातून ने जो अंदर बैठी हुई थी, एक चादर बाहर की, वो चादर को पकड़ा और उसने दुआ की। अभी इधर वो नौजवान की हाथे उठ के है अल्लाह की बारगाह में, हर तरफ से काले बादल छा गए और मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। सारे लोग तो खुश तो हो गए। हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी फरमाते हैं, मुझे इस बात पर हैरत हुई कि यहां इतने बड़े बड़े उलमा बैठे हुए हैं, इसमें बड़े बड़े हस्तियां हैं, मगर क्या बात है कि इस नौजवान के हाथों में वो कौन सा असर है जो इतने बड़े बड़े उलमा के हाथों में नहीं है। इतनी बड़ी तादाद सलात इस्तेस्खा के लिए उलमा का होना भी जरूरी नहीं है, मुसलमानों की एक कसीर तादाद, ज्यादा लोग भी जमा हो जाए, उस पर भी अल्लाह तबारक व तआला बारिशें फरमाते हैं, बारिश अल्लाह की उतर जाती है। मगर फरमाते हैं कि यहां तो बड़े बड़े अकाबिर, दिल्ली के लोग जहां पे औलिया अल्लाह के बड़े बड़े मजारात हैं, ऐसे मकाम पे आने के बावजूद, ऐसे लोग जमा होने के बावजूद, एक दो नहीं, सुबह से लेकर शाम तक हाथे उठी हुई है, सुबह से लेकर शाम तक आंसू के खतरे तो टपक रहे हैं, मगर अबरे करम से कोई एक खतरा भी पानी का नहीं टपक रहा था। हम इस हैरत में थे, मगर एक नौजवान, उसके हाथों में ये तासीर कि वो हाथ उठाया है, उसके हाथ उठने के बाद नीचे गिरने से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रहमत के दरवाजे खोल दिया, वो बारिश के दरवाजे खोल दिया और वो बारिश हुई जो आज तक हमने कभी अपनी जिंदगी में नहीं देखी थी। पहले तो वो नौजवान आया था पूछने के लिए, अब शाह साहब फरमाते हैं, शाह अब्दुल हक, अब मैं उसके पास गया पूछने के लिए, मैं उसके पास गया, अरे नौजवान तू वो कौन सी इबादत करता है जो हम नहीं कर सकते, तू इधर हाथ क्या उठाया कि अल्लाह तबारक व ताला रहमत के दरवाजे खोल दिया, वो राज हमको भी बता। तो वो कहने लगा हजरत मेरे पास कोई कमाल नहीं है, भला आपके सामने हमारी क्या हैसियत होती है, हम आखाए दो जहां के फरमान को भी आपके खानदान से लेते हैं, हमें क्या मालूम। कहा कि फिर ये तेरी, हमने देखा कि तेरे हाथ इधर उठे उधर अल्लाह तबारक व तआला ने बारिश फरमा दिया, कौन सा राज है वो।
तो वो कहने लगा ये मेरे हाथों का कमाल नहीं बल्कि इस कजावे के अंदर मेरी माँ बैठी हुई है, मेरी माँ के हया का वास्ता देकर मैं अल्लाह के बारगाह में दुआ किया और अल्लाह से पूछा कि ऐ अल्लाह मेरी माँ ये कहती है कि मैंने आज तक किसी महरम नामहरम के सामने अपने आप को जाहिर नहीं किया, मैं तो दूर की बात मैं मेरे चादर को भी किसी मर्द के सामने नहीं खोला, कोई मर्द ना मेरे चेहरे को देखा ना मेरे जिस्म के किसी हिस्से को देखा ना कोई गैर मर्द मेरे किसी कपड़े को देखा है। मेरी माँ ये कहती थी आज मैं उसकी उस चादर को बाहर निकाला और आसमान को बताया ऐ वो आसमान और जमीन के परवरदिगार ऐ आसमान तू गवाह है ऐ जमीन तू भी गवाह है ये चादर अगर कोई मर्द नहीं देखा है इस बात में मेरी माँ सच्ची है और तू हयादार खवातीन का बदला देना चाहता है, तेरे पास हया का मकाम है तेरे पास शर्म का मकाम है तो मैं इस चादर का वास्ता देता हूं जिसको किसी मर्द ने नहीं देखा, ये चादर अगर पाकीजा है ये चादर वाली अगर पाकीजा है तो खोल दे आसमान के दरवाजे तो आसमान के दरवाजे खुल गए। ये मकाम उनका था। बड़ी बड़ी इबादतें वहां बेकार हो गई, मुहद्दिसीन के खिदमात वहां नीचे रह गए। वो खातून जो बापर्दा होती है, वो खातून जो पर्दे का लिहाज रखती है जिसके अंदर शर्म और हया उतर जाए बस जाए वो खातून बड़े बड़े आबिदों से भी आगे निकल जाती है। बड़े बड़े मुहद्दिसीन भी उसके वास्ते से उतरने वाले बारिश के मुंतजिर रहते हैं। ये मकाम उनको मिलता है। सारे मुसलमान बरकतों के लिए तलाश में हैं, नहूसतों को दूर करना चाहते हैं मगर घर में खुद नहूसतों का अड्डा जमा के रख लिए। घर में चूहा मर जाए आप हजार परफ्यूम जितने दुकानें हैं विजाड़े मिला के आप छिनक दे घर में क्या बदबू जाएगी? वो मरे हुए चूहे को हटा दिए तो बस है ना। बरकतों के लिए नमाजें ही पढ़ते खुराना पढ़ते एक तावीजा तो बोलो को एक बार उसका उन्वान आने वाला है इंशाल्लाह। उसका तो बाजार बहुत बड़ा गर्म है। ये पूरे काम छोड़ देंगे तावीजा लगा ले तो अच्छा है। मुसलमानों को किसी में भरोसा नहीं जितना तावीज में भरोसा है। सर्वे करें तो इतना मजमून है, खैर उधर नहीं जाऊंगा मसला बहुत लंबा हो जाएगा। तो हम बरकतों को कहां कहां तलाश कर रहे हैं, बरकतों को कहां तलाश कर रहे हैं? घर में जो हमारी बहू बहन बेटी बीवी है ये अगर पर्दादार बन जाए अल्लाह की सारी नुसरतें खसम खुदा की हमारे घर पे रहे, खसम खुदा की हमारे घर पे रहे। हमारी औरतें पर्दा नहीं करती, इसकी वजह कौन है? इसकी वजह घर का मर्द है। एक बहन पर्दादार नहीं है तो वो भाई उसका मुजरिम है, उसका जुर्म उस पर है। अगर बीवी बापर्दा नहीं है तो उसका जुर्म शौहर पर है, बेटी पर्दादार नहीं है तो बाप उसका मुजरिम है। अगर उस वो अगर समझाया होता तो ये बेपर्दा क्यों हो सकती थी? ये हरगिज नहीं हो सकते। जिस तरह से अगर बीवी सालन में नमक कम कर दे, खाना दाग लगा दे, गुस्सा नहीं आता शौहर को? खिदमत ना करे, कपड़े ना धो शौहर की, कौन शौहर है गैरतमंद खामोश रह सकता हो? मगर जो शौहर खाना जरा सही ना बने, सालन में नमक ज्यादा हो जाए या कम हो जाए तो उसको गुस्सा आता। अगर वो मुसलमान है उसके अंदर ईमान की रोशनी रत्ती बराबर भी अगर सुलग रही हो तो वो उस औरत को जिसके खाना सही न पकाने पर गुस्सा कर रहा है इस्लाम के खिलाफ शरीयत मुस्तफवी के खिलाफ बेपर्दा अगर हो रही है तो उसको क्यों रोक नहीं रहा है? बेपर्दे का तो कपड़े पूरे खोलने की जरूरत नहीं, सर के बाल भी अगर नजर आ जाए तो रहमत के फरिश्ते घर में दाखिल नहीं होते। जिस तरह कुत्ता घर में है रहमत के फरिश्ते नजर अंदर नहीं आते ना, उसी तरह किसी घर वो घर की खातून घर में अगर बाल खोल के फिरती है तो उस घर में भी रहमत के फरिश्ते हरगिज नहीं आते। मिसाल किसकी मैं दे रहा हूं? मैं औरत का खातून का मकाम नहीं गिरा रहा हूं, हम खुद गिरा रहे हैं उसको। अल्लाह ने मकाम तो यह दिया है कि उसके दामन के सहारे से बारिशें बरस रही है, मगर वही खातून अगर बिगड़ जाए वो अगर बेपर्दा हो जाए उसी की वजह से फिर सारी बारिशें रुक जाएगी, उसी की वजह से। अब हम जितने मर्द हजरात हैं इनका जिम्मा क्यों हो रहा है? औरत हमारी घर की चाहे बहन हो बेटी हो
जो ड्रेस पूछे वो लाके दे दिए। आप बाजार में देकर जाकर देखिए कि जितने भी औरतों के ड्रेस मिलेंगे आपको, पूरे बेपर्दा फाहिशा औरतों के ड्रेस मिलेंगे। वजह क्या है? आप पूरे विंचीपेट में जाकर किसी एक दुकान से मुझे मिसवाक ला कर दे दे, किसी एक दुकान से मिसवाक। मैं फिरा फिरा एक मिसवाक खरीदने के वास्ते, किसी के पास नहीं है मिसवाक, मिसवाक बेचने वाला कोई नहीं है। जितने भी है वो लोग बोल रहे कि भाई मिसवाक रखे तो सूख जाते, कोई खरीदने वाला नहीं है, लाके खामखा स्टॉक बेकार करना पड़ता, इसलिए लाना छोड़ दिए। ये स्टॉक क्यों खत्म हो गया? अल्लाह की कसम, अगर मिसवाक की अहमियत मुसलमान को मालूम हो जाए, मिसवाक की अहमियत मालूम हो जाए तो मिसवाक भी शोरूमों में उसी तरह से लगे हुए रहेंगे जिस तरह से जूतों को ऐनकों में रखे जाते हैं। जूते तो ऐनकों में रखे हुए हैं, ऐनकों में रखकर बेचते हैं। इतने बड़े दुकान हैं, जूतों का अलग दुकान है ना, जूतों के दुकान पहले नहीं होते थे, लोग नहीं बनाते थे, तारीख में कहीं जूते का दुकान नहीं है। अब लोगों का शौक बढ़ गया, खरीदने वाले ज्यादा हो गए, इसलिए उसकी इतनी शान बढ़ गई, बड़े बड़े ऊंचे मकामात पर उसको रखते, ये जूता इतने कीमत का है, मगर मिसवाक बेचने वाला कोई नहीं। क्यों नहीं है? इस्तेमाल करने वाला कोई नहीं। औरतों के ऐसे गलीज ड्रेसा क्यों आ रहे हैं? खरीदने वाले जैसे खरीदते हैं, वो गुज़िश्ता साल का मॉडल नहीं, इस साल क्या मॉडल आया वो बताओ। वो भी लड़कियां हैं जो फहश गाने देखकर, जो फिल्म वगैरह देखकर वो अपने बाप को बताती है कि मुझे इस साल ईद को ऐसा जोड़ा होना। बाप पलट कर नहीं देखता, बच्ची जो है, बेटी या बीवी जो है, किसका नमूना पूछ रही है और किसका नमूना ये पूछना था। गुज़िश्ता साल जो मॉडल गुजर गया, अगले साल वो मॉडल इस्तेमाल नहीं करेंगे। मॉडल क्यों बदल गया? ये क्या बनना चाहती है हमारी बीवी, हमारी बेटी क्या बनना चाहती है, हमारी बहन किसका तरीका इस्तेमाल करना चाहती है, उसका तरीका इस्तेमाल करना चाहती है जिसकी वजह से बेहयाई फैल रही है। क्या खातून जन्नत सैयदुना सैयदा कायनात फातिमतु ज़हरा हमारे पास मॉडल नहीं है? वो लिबास क्यों हम नहीं खरीद के देते जिससे सारा जिस्म ढकता हो? हमें उससे कोई ताल्लुक नहीं, हम उसको कहीं पलट कर नहीं देखते। जिस्म ढके या ना ढके, याद रखे, यहां से लेकर ये हाथ सिर्फ इसका पर्दा नहीं है, दो पैर सिर्फ पर्दा नहीं है, उसके अलावा सारा पर्दा है। अपने बाप को भी वो औरत जो बालिग हो जाए, वो बच्ची जो बालिग हो जाए, अपने बाप को अपना पीठ और अपना पेट नहीं दिखा सकती, वो गर्दन भी नहीं देख सकता अपनी बीवी अपनी बेटी का, उसके लिए भी हराम है। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा अपने घर के दहलीज पर बैठे हुए हैं बाहर, सहाबा सामने से गुजर रहे थे, उन्होंने पूछा, अमीर उल्मिनीन बाहर गर्मी बहुत ज्यादा है, धूप सख्त है, आप ऐसे मौके पर यहां क्यों बैठे हैं, अंदर बढ़ जाते तो अच्छा है। तो पलट कर कहने लगे, घर में मेरी बेटी अकेली है इसलिए मैं बाहर बैठा हूं। कौन है ये? अमीरुल मोमिनीन है, इनकी नजर पर कोई शक कर सकते? मैं बाहर बैठा हूं, अंदर बैठी हुई मेरी बीवी नहीं है, बेटी है। बेटी कौन है? उम्मुल मोमिनीन हफ्सा है। बेटी भी कौन? उम्महातुल मोमिनीन। उनके पास किसी का लिहाज नहीं, शरीयत ने जो हुक्म दिया शरीयत पर मर मिटते थे। नफ्स ऐसी चीज होती है, नफ्स का वो मकाम है, नफ्स को पहचाना तो इस्लाम ने पहचाना, नफ्स का पता दिया है तो इस्लाम ने दिया है, हमने ये सब छोड़ दिया। आज जितने लोग मुसलमान होकर रो रहे हैं कि हमारी बेटियां गैरों के साथ है, हमारी बेटियां हमारे पसंद की शादी नहीं करती, क्यों? कपड़ा जो उसके पसंद का लाके दिए, आज वो शौहर भी अपने पसंद का पूछेगी, अपने पसंद का पूछते हुए काफिर को भी लाके ठहराएगी तो देना पड़ेगा। अपने औलाद को हम ये जहन क्यों नहीं दिए कि आए बेटी साल बदल जाए, नए नए मॉडल हर साल आते रहे, मगर तेरा एक ही मॉडल है, वो खातून जन्नत का मॉडल है। हजार नाचने वाली आ जाए मगर हजार सारी कायनात कुर्बान है उस एक खातून जन्नत पर। जब महशर का मकाम होगा, मैदान महशर होगा, अब ये हदीस बाद में बयान करूंगा, हजरत सैयदना फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा का जब वफात का वक्त करीब आने लगा, दो तीन महीना पहले से आप उदास बैठी रहती थी घर में, जब भी है
उदास बैठी रहती थी। हजरत अस्मा बिनते अबी बकर रजी अल्लाह, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी, आप फरमाती हैं कि मैं सईदाए कायनात के पास, खातून जन्नत के पास जाती थी और हमेशा मैं गमजदा और मायूस देखती थी। मैंने एक दिन पूछा सईदा से, सईदा क्या बात है, चंद दिन से तुम मायूस नजर आ रही हो, किस बात की मायूसी है? तो वो कहने लगी कि मैंने देखा है हम जब तक जिंदा रहते अपनी पर्दे का, अपने पर्दे का लिहाज रखते हैं, हया को इख्तियार करते हैं, न मालूम जब हमारी वफात हो जाए, जब वफात मेरी हो जाए, जब मेरा जनाजा निकलेगा तो न मालूम कितने मर्द मेरे जिस्म को देखेंगे बाहर से, कफन के बाहर से। अब पहले जमाने में ये जो जनाजे होते थे इस तरह के डोले नहीं होते थे, डोले नहीं, दो आगे पीछे जो ऊपर उठे हुए हैं ना, डोला जो होता है, डोला नहीं होता था, जिस तरह हिंदुओं के वो लोग लेके जाते ना सब पकड़ क्या पलंग के ऐसा, वैसे होते थे, वैसे जनाजे होते थे, डोले का जनाजा नहीं था। डोले का जनाजा बना कब से है? वो सईदाए कायनात की तरफ से बना है डोला जो बना है। आप मायूस बैठी हुई थी, पूछा तो फरमाया जब जनाजा निकलेगा, कफन तो दिया होगा मगर, जब कफन तो होगा मगर जनाजा खुला रहने की वजह से जब लोग जनाजा लेकर जाएंगे तो लोग सब मेरे जिस्म को, मेरे कपड़े को देखेंगे। कपड़े की बात हो रही है, जिस्म की बात नहीं। जब कफन लपेट दिया जाए तो जिस्म का कौन सा हिस्सा नजर आता दोस्त? एक हिस्सा भी, बाल भी नजर नहीं आता। मेरे कफन को भी कोई मर्द ना देखे इस बात की फिक्र लेकर बैठी है। तो हजरत आसमा फरमाती है मैं हबशा के लोगों को देखा था, जो पहली हिजरत जब हुई थी तो हम हबशा गए थे, वहां के लोगों का यह दस्तूर था कि जब कोई मर जाता तो उसका जनाजा तैयार होता तो वो डोले की शक्ल में होता था, यानी हर तरफ से बंद होता था, ऊपर से ही बंद, आगे से, पीछे से, दाएं बाएं से ही बंद रहता था। तो ये सुनते ही हजरत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा खुश हो गई और वसीयत कर दी कि मेरे लिए भी हबशियों का जनाजा तैयार किया जाए, उसी जनाजे में रख कर मुझे कब्रिस्तान लिया जाए और मैं जब भी मेरा इंतकाल हो मेरे जनाजा, मेरी सलाती जनाजा और तदफीन रात के वक्त किया जाए। अब शिया हजरात बहुत सारे इस पर एतराज करते हैं कि सहाबा सईदाए कायनात के जनाजे में क्यों शरीक नहीं थे, अरे खुद उनकी वसीयत थी कि कोई नया ना मेरे जनाजे में। अब क्या करते, सलात जनाजा पढ़ने के बाद औरत भी क्यों ना हो खोलकर चेहरा रख देते, जो लोग नहीं देखे सूरत देख लो भाई, कहां से बना सूरत देखने का? अब तक वो औरत जो अपने सूरत को छुपाकर थी अब सबको बता रहे, सबको बता रहे, सब आखिरी दीदार कर लो, औरत का भी आखिरी दीदार होता, दीदार आखिरी होने की जरूरत नहीं, आखिर है ना पहले है। जिस किसी को हम एक बार देखते हैं ये हमारे जो आंख है ये एक फोटो कैमरे की तरह है, एक बार देख लेते हैं तो ये उसमें सेव कर लेता है, आंख को देखकर कैमरे को बनाए, आखिर में अलग से देखने की जरूरत नहीं है। हां शरीयत में दो तरह के लोगों को बताने की इजाजत है, एक वो बदकार औरत या बदकार मर्द जो खुले आम बदकारी करता था, अगर उसका चेहरा मरने के बाद बदल जाए, काला हो जाए, उसका चेहरा बताने का हुक्म है ताकि लोग उस तरह की बुराई से बचे रहे। पहली चीज, अगर कोई नेकोकार है अंदर बदकारी करता था किसी को दिखाता नहीं था, अगर उसका चेहरा अगर सियाह हो जाए, बदल जाए, उसका चेहरा दिखाने की इजाजत नहीं है। ये शरीयत के दो हुक्म है चेहरा दिखाने न दिखाने के बारे में, उसके अलावा नहीं है। तो सईदाए कायनात फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह तआला वसीयत फरमाती है जब वक्त आखिर उनका आया तो वो खुद अपना गुस्ल दे और कहने लगी मुझे कोई गुस्ल ना दे, मैंने अपना गुस्ल खुद दे लिया है और खुद कफन पहन ली, कोई कफन नहीं पहनाया उन्हें। हयादार, हया की हद हो गई, हया भी इनसे हया करे, ऐसी हयादार थी, हया को भी हया आ गई होंगी, ऐसी हयादार थी, ऐसी खातून है। अब अल्लाह तबारक व ताला ने इनका क्या बदला दिया, लिखिए ये खुद अपनी आंख को इतनी हया में रखी है कि न कोई गुसल दे न कोई कफन दे, खुद कफन पहन ली, खुद गुसल दी।
अब रात में जनाजा उठाया जाए और डोले में रखकर उठाया जाए, किसी ने देखा नहीं। अल्लाह तबारक व ताला जब कियामत के दिन सारे इंसानियत को उठाएगा, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब हजरत फातिमतु ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जन्नत की तरफ जाएगी तो अर्श की जानिब से एक आवाज आएगी, या अहला महशर गुद्दू अबसारकुम हत्ता तमुर फातिमतु बिन्तु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐ अहले महशर, ऐ अंबिया, ऐ रसूल, ऐ औलिया, जितने भी महशर में नेक और बद, अबरार और फुज्जार जितने भी है, तुम सब अपनी निगाहों को नीचे कर लो। मुहम्मद मुस्तफा की बेटी फातिमा तो जहरा जन्नत की तरफ जा रही है, वो दुनिया में अपने वजूद को किसी पर जाहिर नहीं किया, आज जन्नत में जाने के वक्त भी मैं किसी पर उसको जाहिर करना नहीं चाहता। 70,000 हूरे आएंगी और घेरा करी रहेंगी, उसके बावजूद हुक्म हो रहा है, हूरों के झुरमट में अंदर है, कोई झलक भी देख नहीं सकेगा। अल्लाह ने उनका बदला वो दिया जब ऐसे खातून के गोद में हसन और हुसैन परवरिश पाते हैं, तो फिर करबलाए बरपा होती है, फिर करबलाए करबलाओं से दीन का पैगाम मिलता है, उनको ऐसे इस्तेखामत का दर्द देने का मौका मिलता है, ऐसे मकाम रिजा पर उनको ऐसे बड़े बड़े मकामात हासिल होते हैं। ये सब का ताल्लुक कहां से है? ये फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के चादर का सदका था जो वहां तक लेके आया। तो दोस्तों, आज जितने हमारे ख्वातीन हैं बेपर्दगी की तरफ शिकार है, जब तक घर में रहती हमारी मां बहन बेटी बिल्कुल नहीं संवरती शोहर के लिए, जैसे ही बाहर निकलना है शादी में वलीमे में, मैं आंखों देखा हाल बोल रहा हूं, हम दावतें करते सामने मर्द, बिल्कुल उसके सामने औरतें, क्या मर गए मुसलमान? मर गए? कोई उनमें से एक मुसलमान नहीं है। एक दावत में मैं गया, ये मंजर था, मैं खामोश आ गया। अब वो साहब मेरे को देख लिए, भाई आप हमारे दावत को नहीं आए, हमारे दावत को नहीं आए, हम छोटे लोग हैं इसलिए नहीं आए, छोटे लोग बोल के नहीं आए, बेईमान लोगों की दावत को नहीं आते। आके किसको देखना? दूल्हा एक तरफ है, दुल्हन दूसरी तरफ है, स्टेज पे यहां चढ़े तो वहां दुल्हन और उसके अतराफ जितने बैठे सब दिख रहे, कोई गैरत है? गैरत नाम की चीज है मुसलमान में? अब औरतें खा रही है, उनको खाना तकसीम करने वाले सर बनाए हुए मर्द है, क्या वो नहीं देखेगा? और कोई भी औरत बदसूरत से बदसूरत भी कम मेकअप की नहीं है। किसके लिए किए हैं ये? सरकारे द्वारम सरिशा फरमाते हैं, जो औरत किसी गैर मर्द के लिए या किसी गैर को दिखाने के लिए अपने आप को सजाती है, तो हर हर रुपए का उसको हिसाब दिया जाएगा और उतने सारे पैसों को रखकर उसको अजाब दिया जाएगा। जब औरत सज कर बाहर निकलती है, अगर वो खुशबू लगाकर भी निकलती है, बालों में फूल लगाकर भी निकलती है, तो जब तक वो घर वापस नहीं आती, अल्लाह के लानत की बारिश उस पर बरसती रहेगी। और वो पूरी बारिश लानत की लेके, बिल्कुल जैसे बारिश में भीगे तो क्या होता, वो सब बारिश लेके घर में आती लानत की। अब घर में बरकतें होना, घर में सेहत होना, बच्चे इम्तिहानात में पास हो जाना, नौकरियां मिल जाना, शादियां अच्छे होना, कोई तकलीफ नहीं रहना, अब पलट के अल्लाह हमारी तरफ देखता ही नहीं, अल्लाह कई मुसलमान की मदद नहीं कर रहा, वो तो करने के लिए तैयार है, वो तो बुला बुला के देना चाहता है, मुसलमान लेने के लिए तैयार नहीं है, लेने का तरीका इसको मालूम नहीं है। जो खातून अपने शौहर के लिए सवरती है, सरकारे द्वारम फरमाते हैं, शौहर के लिए सजने धजने में जितना वक्त लगता है, उतना वक्त बेरिया इबादत में लिखी जाती है। बेरिया इबादत कर सकते हम? वो इबादत जो अल्लाह अपने जानिब से कबूल करता है, जिस क्वालिटी के इबादत को अल्लाह कबूल करता है, वैसी इबादत उसके नामे आमा में लिखी जाती है। इसके लिए कितना पैसा हमारा खर्च हो रहा है, कितना पैसा हम खर्च कर रहे हैं, कितने लिबास हम खर्च कर रहे हैं, कितने लिबास हम खर्च कर रहे हैं, नफ्स के लिए, बेटी को खुश करने के लिए, बीवी को खुश करने के लिए उसका मुंह मांगा लिबास दे दिए, चाहे वो लिबास पर्देदार हो या बेहयाई का हो। अब मस्जिद में आके चंदा दे बोले तो 5 रुपए, फट गई 110 की नोट जो पेट्रोल पंप वाला भी नहीं लेता, बस में के कंडक्टर भी नहीं लेता, वो मस्जिद में। अब रहमतें होना, फोन में रिचार्ज कितने कराते साहब हम, नफ्स पर कितना खर्च हम कर रहे,
घर में खाने खाना खाने वाले कितने हैं, बाहर बाजारी खाना खाने वाले कितने लोग हैं। माफी चाहता हूं जो लफ्ज मैं इख्तियार किया, अगर इसकी तफसील खोलूंगा तो आप फिर मुंह पे हाथ रख लेंगे। जो शख्स जिस हालत में खाना बनाता ना बाहर, उस हालत का असर उस खाने पे रहता। कोई बेगुसला शख्स खाना बना के दे दिया, बिरयानी पका दिया, जितने लोग खाएंगे उसका असर खाने वालों में रहेगा, उसका असर खाने वालों में रहेगा। इसलिए हमारे अकाबिर बुजुर्गान दीन अपनी बीवियों को यह वसीयत करते थे, नसीहत करते थे, जब तुम खाना पकाना शुरू करो तो खाना पकते हुए दरमियान में तुम दुरूद शरीफ पढ़ा करो। क्या पैसे खर्च हुए, क्या नुकसान क्या हो गया, कौन से तलवार लेकर जंग करने की बात हो रही है, इतना भी नहीं हम अपने बीवियों को नहीं सिखा सकते, क्या इतनी भी हमारी औरत नहीं कर सकती। दुरूद शरीफ पढ़ते हुए खाना पकाओ। बच्चे को, बच्चे नेक होना है, नेक होना है क्या करना, बच्चा जब दूध पी रहा हो तो बावजू होकर दूध पिलाओ, और जब तक वो दूध पीता रहे, खाली खाली पड़ी हुई ना औरत, बच्चा तो दूध पी रहा है, जब तक उसके मुंह में औरत का सीना रहे, वो औरत अगर दुरूद शरीफ पढ़ती रहे तो उसको वली बनने से दुनिया का कोई शैतान रोक नहीं सकता। अगर वो टीवी देखती रहे, फहश देखती रहे, उसको हजरत पीरा ने पीर गौसे आजम भी आ जाए तो अपनी तवज्जो से उसको वली नहीं बना सकते। किधर चल रहे हैं मुसलमान। मैं खुतबे के दौरान एक आयत तिलावत किया, एक आयत करीमा तिलावत किया, कुरान का दस्तूर देखिए कुरान क्या कह रहा है, कुरान करीम के गुफ्तगू का अंदाज क्या है। पूरे कुरान को आप तलाश कीजिए, पांच वक्त की नमाज का जिक्र कुरान में नहीं है। नमाज पढ़ो है 750 से जायद मरतबा, नमाज पढ़ो, नमाज कायम करो, नमाज कायम करो है, मगर किसी एक मकाम पर नहीं फरमाया कि पांच नमाजें पढ़ो। फजर में दो रकात पढ़ो, जोहर में चार पढ़ो, असर में चार, मगरिब में तीन, ये कहीं कुरान में नहीं है। सजदे सहू के मसाइल कुरान में नहीं, फराइज नमाज कुरान में कुछ नहीं है, सिर्फ कुरान ने यह बताया। ये सारे मसाइल अहादीस से हमको मिलते हैं, अहादीस से। इसी तरह रोजे के मसाइल, रोजे सिर्फ ये फरमाया जैसे रमजान का महीना आ जाए तो रोजा रखो, चांद देख के रखो इसका भी तज़किरा नहीं है। रोजे के अहकाम कब टूटता है, किस पर फर्ज है, वो भी कुरान में नहीं है। ज़कात के मसाइल, साल होने पर ज़कात है, ये भी नहीं है। इस तरह के बड़े बड़े जो मसाइल है वो कुरान में नहीं है। क्यों, जो मसला अहादीस से समझे जा सकते हैं उसको सर अल्लाह तबारक व तआला ने अकायद जहां के बारगाह में मुतवज्जे कर दिया। जो अहम मसला होता है अल कुरान उसको पॉइंट करता है। अब गौर कीजिए, जो कुरान पांच नमाजों का तज़किरा नहीं किया, वो कुरान एक औरत को, एक खातून को ये नसीहत कर रहा है, मर्दों को नसीहत कर रहा है, पर्दा किस किस मर्द से करना है, चुन चुन के बता रहा है कि तुम इससे पर्दा करो। पांच वक्त की नमाजों का जिक्र नहीं करने वाला कुरान, पर्दा किस मर्द से करना है, किस मर्द से नहीं करना, उसकी पूरी फहरिस्त बता दिया कुरान बगैर छोड़े के। कुल लिल मुमिनात यग़ुद्दुन मिन अबसारिहिन, ए महबूब आप कह दीजिए कि ईमान वाली औरतों से, किसको कहो, ईमान वाली औरतों के लिए। मतलब यह है कि जिसके अंदर ईमान है, यह हुक्म उन्हीं औरतों के लिए है। यग़ुद्दुन मिन अबसारिहिन, अपनी निगाहों को नीचे कर ले, वयहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन, अपनी शर्मगाहों की हिफाज़त करें, वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला, अपने जीनत को किसी पर जाहिर न करे, जिस्म को नहीं फरमाया। याद रखिए, कोई शख्स किसी औरत के जिस्म को देखकर उस पर फरेख्ता नहीं होता, उसके खूबसूरत लिबास को देखकर पहले उसके ख्याल भटकते हैं। या बनी आदम कद अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम व रीशा, ऐ आदम की औलाद, ऐ आदम के बेटो, हमने तुम पर ऐसा लिबास उतारा है, ऐसे लिबास पहनने का हुक्म दिया है जो तुम्हारे जिस्म को भी छुपाए और जिस्म की नुमाइश को भी छुपाए। नुमाइश का मतलब टाइट कपड़े पहन लिए, कपड़ा तो छुपके है मगर उसकी साख्त साइज मालूम हो रही है। कुरान कह रहा है तुम अपने जिस्म को भी छुपाओ और जिस्म जिस साइज का है उस पर भी छुपाओ। अब बुरखा, बुरखे के साइज कई है भाई, बुरखे का कोई साइज है, बुरखे का साइज जब से बना इसका मतलब ही यह है कि बुरखा पहनने वाली अपने जिस्म को छुपाना नहीं चाहती है, जाहिर करना चाहती है।
बुर्खा ऐसा पहनने का हुक्म है कि देखने वाले को मालूम ना हो कि यह बुर्खा पहनने वाली मोटी है या दुबली है। बुर्खा पहनने का यह अहकाम है, सिर्फ बुर्खा पहनना नहीं है, छुपाना है अपने जिस्म को, जिस्म के साख को भी छुपाना है। तो कुरान कर कह रहा है वला युबदीन ज़ीनतहुन, अपनी अपने हुस्न को किसी पर जाहिर न करो, ऐसा लिबास पहनकर किसी के सामने मत जाओ जिससे तुम्हारी खूबसूरती झलकती हो, इससे क्या होगा, तुम्हारी ही नमूसत है। आफत किस पर आएगी, औरत पे आएगी। कुरान करीम क्या हिकमत वाला वाली किताब है, जब भी कोई बेहयाई का शिकार होता है तो उसमें पहला कदम औरत का होता है, वो पर्दा सही न करने की वजह से यह नौबत आती है। इस पर कुरान दलील है, जिना और जानी और जानिया की सजा में कुरान कह रहा है, क्या कहना था, जब कोई औरत या मर्द जिना करे तो उनको क्या सजा है, कुरान ने बताया। यह मजमून बताने के लिए कुरान ने पहले औरत का नाम लिया, जिना करने वाला मर्द या जिना करने वाली औरत उसको सजा क्या होना चाहिए, यह इस तरह के कलाम में, इस तरह के टॉपिक में कुरान ने पहले जिना करने वाले मर्द का नाम नहीं लिया, जिना करने वाली औरत का नाम लिया। अज़ानियतु वज़ानी फजलिदु मिन्हुमा, अज़ानियतु पहले है, जानिया को पहले अल्लाह ने सामने लाया। वजह क्या है, जिना करने का मुकम्मल काम करने का तो मर्द है, मगर इसका आगाज मर्द के जो ख्याल खराब हुए उसकी तरफ जो ये मुतवज्जे हुआ है, बुराई का ख्याल इसके दिल में जो पैदा हुआ है, उपक कर आया है, उसकी सबब ये औरत है जो बेपर्दगी की शिकार थी, ये बताने के लिए कुरान ने ऐसा लाया। दूसरे मकाम पर चोरी के बारे में कुरान ने पहले मर्द को लाया, वस्तारिकु वस्तारिकतु, चोरी करने वाला मर्द, चोरी करने वाली औरत, वहां पर मर्द को पहले औरत को बाद में, यहां पर औरत को पहले। इसका मतलब यह है आगे पीछे लाना भी एक सबक है, उसमें भी एक हिकमत है। पहले चोरी करने वाला फरमाया, इसका मतलब यह है कि चोरी करने में ज्यादा मर्द रहेंगे, उसके बाद औरतें रहेंगी, सबक चोरी के मर्द रहेंगे। तो कुरान ने गिन गिन कर बता दिया किससे पर्दा करना है, वला युद्रिबन बिखुमुरिहिन्न इल्ला लिबुउलतिहिन्न, अपने चादरों को अपने सीने पे डालो, सीने पे डालो, बिल्कुल मालूम ना हो, इल्ला लिबुउलतिहिन्न, मगर अपने शौहर से पर्दा कर, अपने शौहर से पर्दा नहीं है। यहां किस किस से पर्दे की जरूरत नहीं है, वो फहरिस्त चूंकि बहुत मुख्तसर है, उसको गिनकर कुरान ने बयान कर दिया। इसका मतलब यह है कि इन इन लोगों से पर्दा करने की जरूरत नहीं है, इसके अलावा जितने हैं सबसे पर्दा करना है। अपने शौहर से पर्दा करने की जरूरत नहीं है, अपने बाप से, अपने बेटे से, अपने भाई के बेटे से, अपने बहन के बेटे से, और शौहर की पहली बीवी के बेटे से, और उन मर्दों से जो अभी बालिग नहीं हुए, अपने ससुरे से। ये चंद अल्लाह तबारक व तआला गिन के बता दिया इस आयत में गिन के अल्लाह ने बता दिया, इसके अलावा जितने भी है उनके सामने जाने की जरूरत नहीं। अगर कोई भाभी और देवर बैठकर हंसी मजाक करना लगे, क्या कुरान में इसका इजाजत है, नहीं, हमारे दिल में ख्याल नहीं, हमारा दिल साफ है, हम कभी ये नहीं सोचते। दिल तो साफ का सवाल नहीं, आप अच्छे थे, बीच में जो साथ में दुश्मन बैठा हुआ है वो अच्छा नहीं है ना। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, ये कौन है, उस जात के शागिर्द है जिनको सरकार ने फरमाया कि इल्म लेना है तो अली से लो, शागिर्द है अली रजी अल्लाह तआला के, ताबी है, उम्मुल मुमिनीन उम्मे सलामा रजी अल्लाह तआला अन्हा का दूध पिए है। उनके पास एक खातून आकर कहती है, 90 साल की खातून, 90 ईयर्स, वो आकर कहती है कि हजरत आप औरतों को जब बैत में लेते हैं तो रस्सी पकड़ के लेते हैं। औरतों को बैत लेने का तरीका क्या है, एक रस्सी का एक सिरा पीर साहब के पास रहता, दूसरा औरत के पास, दरमियान में पर्दा रहता। अब ये खत्म हो गया है, उसी लिए ये आफतें हैं, इस तरह से लेते थे। वो खातून कहने लगी, हजरत आपकी उम्र भी 80 साल है, मेरी उम्र भी 90 साल है, लिहाजा मैं चाहती हूं कि दोनों भी बूढ़े हैं, मैं आपके हाथ में हाथ देकर जिस तरह मर्द बैत करते हैं वैसा बैत करना चाहती हूं। लॉजिक समझ में आपको, दोनों भी बूढ़े हैं, मतलब अब शहवत का कोई तसव्वुर नहीं, ख्यालात भटकने का कोई इम्कान नहीं, लिहाजा जिस तरह मर्द आपके हाथ में हाथ देकर बैत करते हैं उसी तरह से बैत करना चाहती हूं।
हम दोनों तो बूढ़े हैं ना, क्या होता? तो हजरत हसन बसरी ने जो जवाब दिया वो सुनिए। आपने फरमाया, आए माई तूने सच फरमाया, तू भी बूढ़ी है, मैं भी बूढ़ा हूं, शरीयत मोहम्मद या बूढ़ी नहीं है ना, क्या करेंगे? शरीयत बूढ़ी नहीं हुई ना, दोनों तो बूढ़े हैं, शरीयत कभी बूढ़ी नहीं होती, वो वैसे ही है जैसे मोहम्मद मुस्तफा लाए थे। अब इतने अलावा कुरान करीम ने अपने बहनवी से, अपने भाभी से देवर को, सबको हुक्म दे दिया कि भाभी देवर मिलकर अकेले नहीं बैठ सकते, गपशप नहीं कर सकते, उनके लिए पर्दा है दरमियान में। अगर एक ही घर में रहते हैं तो सिर्फ चेहरा और दोनों हाथ और दोनों पैर दिखा सकते हैं, उसके अलावा कोई हिस्सा दिखाना जायज नहीं है। जो शख्स इन कामों में मुलव्वित रहेगा, शरीयत के हुदूद को पार करेगा, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए जहन्नम तैयार कर रखा। सरकारे दो आलम शाह फरमाते हैं कि रुबकासियत इन फी दुनिया, बहुत सी वो औरतें हैं जो दुनिया में कपड़ा पहनकर पहनने वाली होती है, मगर आखिरत में वो नंगी उठाई जाएगी, उनको हिसाब नहीं रहेगा इस तरह का। सालियों से गपशप बहुत देर करते बैठते हैं, इसके जराइम जो हो रहे हैं इस्लाम ने इजाजत नहीं दी, इस्लाम ने इसकी कतई इजाजत नहीं दी। शैतान वहीं से दाखिल होता है, शैतान वहीं से अपने रीशा दवानियां छोड़ना शुरू कर देता है। अल्लाह तबारक व ताला ने इस्लाम में पर्दे का बहुत बड़ा मकाम रखा है। जो बात मैं शुरू किया था उसको लाकर खत्म कर दूंगा, वो सिर्फ ये बात थी कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस्लाम का कानून ये बताया कि पहले गुनाह करने वाले को नहीं, गुनाह का सबब जो बन रहा है उसको भी सजा दी जाती है, उसको भी सजा दी जाती है। जो नौजवान बुराई के मुर्तकिब हो रहे हैं, बेहयाई आगे फैल रही है, जितनी भी बेहयाई फैलेगी उस औरत को बेहया बनाने वाला सबसे पहला उसका बाप होगा, या उसका भाई होगा, या उसका शौहर होगा, सबसे पहले इनको सजा दी जाएगी कयामत के दिन, उसके बाद इनका मकाम आएगा। लिहाजा हम अपना फैसला कर ले, खासकर या तो ऐसे शादियों में अपने खवातीन को न भेजे और खुद भी ना जाए जहां बेपर्दगी हो, और जब जा रही है तो ऐसा निजाम बना दे कि औरतों का मकाम अलग हो, वो अलग खाए, वो अलग बैठे, उनके सजने धजने का मेयार बाहर जाने के बाद अलग हो, घर में अलग हो। ये औरतें, इनकी वजह से आज जराइम फैल रही है, इसका सबब मर्द है। मर्द जब तक उसके अंदर गैरत हो, उसके अंदर जब तक ईमान बाकी हो, वो कभी अपनी औरत को इस तरह से बाहर जाने नहीं देता। जब किसी कोई औरत खुशबूदार इतर या फूल लगाकर भी बाहर निकलती है, शैतान खुश होता है, मर्दों के अंदर ख्यालात डालकर खराब करता है। अब कुरान करीम की जो आयत करीमा तिलावत किया उसका आखिरी हिस्सा अल्लाह फरमाता है, आखिरी हिस्सा है उसका, फरमाता है वला यज़रिबन बिअर्जुलिहिन्न लियुअलम मा युख्फीन मिन ज़ीनतिहिन्न, कोई औरत अपने पैर में ऐसा जेवर न पहने कि वो चलते हुए उसकी आवाज जाहिर हो, वो आवाज भी कोई गैर मर्द सुनता है उससे भी घर में नहुसत और लानत आती है। हजार किस्म के पट्टियां निकल गए, नहीं लेते, ये पुराना मॉडल है। मॉडल छोड़ो दोस्त, आने वाला जो मकाम है, मंजिल है कबर, वो देखिए। मॉडल वही अच्छा है जो खातून जन्नत का था, मॉडल वही अच्छा है जो आयशा सिद्दीका का था, मॉडल वही अच्छा है जो हफ्सा का था, मॉडल वही अच्छा है जो उम्मे सलमा का था। इन्होंने तारीख रकम कर दी है, मुसलमान हजार मॉडल सामने रखने के बावजूद भी किसी औरत को वो खातून जन्नत के आगे नहीं देख सकता, तसव्वुर नहीं कर सकता। किसी और को हम मॉडल बना रहे हैं तो उसका मतलब यह है हमारे पास फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का कोई मकाम नहीं है, हमारे पास उम्महातुल मुमिनीन के पर्दे का कोई मकाम नहीं है। खुदारा अपनी जान पर रहम करे, अपने घरों में रहमतों के दरवाजे खोलना चाहते हैं तो सिर्फ यह है कि अपने खवातीन को बापर्दा बना दे, बाहर ना निकले, उनका रहने का मकाम अंदर है। ये देखेंगे तो बादलों कहेंगे औरतों पर जुल्म क्यों है। आखिरी बात माजरत चाहता हूं, अंदर रखकर औरतों को कैद क्यों कर रहा है ये इस्लाम? आप जरा सोचिए, आप घर में कीमती जेवर है, सोना वगैरह कहां रखते हैं? घर के चौचौकट में रखते हैं, चप्पल के स्टैंड में रखते हैं, अंदर अलमारी में, और एक छोटी अलमारी रहती उसका लाकर अलग रहता, सोना वहां रखते, कीमती कपड़े सामने अलमारी में रखते। इतनी कीमती चीज है, इतना अंदर कहीं को रखे? कीमती चीज है,
काबिल हिफाजत चीज है, इसलिए अंदर महफूज रखे। और इस्लाम औरत को पर्दे का पाबंद बनाकर यह दर्द दे रहा है, यह मैसेज दे रहा है, लोगों तुम्हारी नजर में औरत जो भी हो, इस्लाम के नजर में औरत इस तरह के हजार सोने से भी ज्यादा मकाम और कीमती चीज है। कीमती चीज है औरत, इसलिए पर्दे में रखो, किसी की नजर न पड़ जाए, नजर न लग जाए, इसलिए छुपाने का हुक्म दिया है। पर्दा किसको डाले? पर्दा या तो खाने का बात है, पर्दा या तो कुरान को है, कुरान का गिलाफ होता, खाने काबा का गिलाफ होता। गिलाफ का मतलब यह है कि यह खास चीज है, यह एक पाकीज़ा चीज है, यह तकद्दुस वाली चीज है, इसलिए इनको पर्दे में रखा जाए। कुरान को पर्दे में रखा और खाने काबा को पर्दे में रखा, उसके बाद पर्दा किसी पर लाजिम है तो वह औरत है। क्या मकाम इस्लाम दे रहा है औरत को और हम क्या मकाम दे रहे हैं? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमको अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम। कुछ ज्यादा बोल दिया है तो माफी चाहता हूं।